सीवीटी ड्रम्स की कंडीशन आप चेक कर सकते हैं। इनकी जो कंडीशन है वो थोड़ी नाजुक है और ये बैरिंग जो है इनके वो आवाज़ भी कर रहे हैं शाफ्ट के। तो इसके जो बैरिंग्स हैं वो अलग से मिल नहीं रहे थे, इसीलिए हमने कम्प्लीटली जो इसकी शाफ्ट्स हैं, ड्रम्स हैं, वो चेंज कर दिए हैं। ये वाले ड्रम्स की कंडीशन आपके सामने है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे सब लोग खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारा होने वाला जी होंडा सिविक 2018 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी के हम क्या काम कर रहे हैं, जैसा कि लास्ट कुछ व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था, गाड़ी मेरे पास आई थी सीवीटी ट्रांसमिशन की प्रॉब्लम के लिए। गाड़ी को जैसे ड्राइव में डाल के स्लो चलाते थे तो गाड़ी के गियर के अंदर से अजीब सी टक टक की आवाज़ आती थी। तो लास्ट वीडियो के अंदर हमने कंप्लीटली गाड़ी को डायग्नोस करके उसका जो सीवीटी इंजन ओपन किया तो पता चला था कि उसके जो बैरिंग्स हैं ड्रम सीवीटी ड्रम्स के वो डैमेज हो चुके हैं। तो आज की राइड के अंदर वो बैरिंग्स वगैरह हम चेंज करेंगे और बैरिंग के साथ साथ और कौन कौन से पार्ट चेंज करने पड़ेंगे वो कंप्लीट डिटेल में आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करूंगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के ब्लॉग जैसी गलत आप तक पहुंचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं गाड़ी के ऊपर, गाड़ी को ओके करने वाला काम स्टार्ट करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं वर्कशॉप आते साथ ही सीवीटी जो ट्रांसमिशन था उसको ओवरऑल करने वाला जो काम था और बैरिंग चेंज करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। ये मेन शाफ्ट के बैरिंग हैं और ये बैरिंग हमारे फारिग हो चुके थे और हम इनको कर रहे हैं चेंज। और ये होंडा के मतलब जो ट्रांसमिशन के अंदर सीवीटी के गियर के अंदर आते हैं बैरिंग, ये वही बैरिंग हो और ये नॉर्मल बैरिंग नहीं होते हैं, ये बहुत हैवी ड्यूटी बैरिंग्स होते हैं। और बैरिंग जो हैं उनको हाउसिंग के अंदर फिट करने वाला जो काम था वो हमने स्टार्ट कर दिया। इनको अच्छे तरीके से ऑयलिंग करते जाएंगे ताकि ये आराम से हाउसिंग के अंदर फिट हो जाएं और किसी किस्म की प्रॉब्लम वगैरह ना हो। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसके सीवीटी ड्रम्स। ये आ चुके हैं हमारे पास इसके सीवीटी ड्रम्स और सीवीटी ड्रम्स की जो कंप्लीट शाफ्ट थी वो हमने चेंज कर दी हैं। दोनों ड्रम्स हमने चेंज किए हैं। इसके साथ साथ इसका जो सीवीटी का बेल्ट है वो भी हमने इसका चेंज कर दिया क्योंकि वो भी थोड़ा लूज़ हो गया था, गाड़ी के अंदर जर्क भी थी, इसीलिए हमने इसको लूप चेंज कर दिया है। फाइनली देख सकते हैं सीवीटी जो ड्रम्स है वो हमारे हाउसिंग के अंदर फिट हो चुके हैं और न्यू वाले हमने इसके बैरिंग जो थे वो भी चेंज कर दिए हैं। दोनों शाफ्ट के दोनों साइड के हमने बैरिंग चेंज कर दिए हैं ताकि किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना हो, हमारा जो गियर है वो बिल्कुल 100% डन हो जाए। अब इसकी बाकी की फिटिंग वाला जो काम है वो भी सारे के सारे स्टार्ट करते हैं। मेन बात यह है कि इसके मोस्ट जितने भी मेन शाफ्ट के बैरिंग थे वो सारे के सारे ही हमने चेंज कर दिए हैं ताकि किसी किस्म की कोई नॉइज़ गियर के अंदर नहीं आनी चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं इसके जो डिफरेंशियल है इसके बैरिंग्स हमने चेंज कर दिए हैं क्योंकि इनके अंदर भी हल्की सी आवाज़ थी और ये बैरिंग जो थे ये भी हमने इसके अंदर न्यू वाले इंस्टॉल कर दिए हैं। और बाकी की कंडीशन मैं आपको साथ साथ दिखाता जा रहा हूँ। सीवीटी जो ट्रांसमिशन है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बिल्कुल 100% डन हो चुका है मेन हाउसिंग वाली साइड से। अब इसकी अच्छे तरीके से फेस की क्लीनिंग करेंगे और क्लीनिंग करने के बाद इसके ऊपर जेनन वाली सिलिकॉन अप्लाई करेंगे। फाइनली सिलिकॉन अप्लाई करने वाला जो काम था वो हमने स्टार्ट कर दिया था। सिलिकॉन आप चेक कर सकते हैं, हमने पहले भी मैंने आपको बताया है कि हम रेड वाली सिलिकॉन ही इस्तेमाल करते हैं जो कि जेनन गियर के अंदर लग के आती है ताकि हमारा जो ट्रांसमिशन है कल को कहीं कस्टमर गाड़ी दिखाते भी हैं तो कोई आइडिया ना लगा सके ये ट्रांसमिशन जो है ये रिपेयर्ड है। इसलिए हम काम कंपनी के अंदर बिल्कुल टॉप क्वालिटी के ऊपर और टॉप प्रायोरिटी के ऊपर करते हैं ताकि किसी किस्म की कोई भी कस्टमर को प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़ेगी। अभी इसकी जो हाउसिंग है मेन उसको फिट करने वाला जो काम था वो भी सारे का सारा स्टार्ट करते हैं। अब आ जाते हैं लास्ट वाले हाउसिंग के ऊपर। बैक वाली जो सीवीटी नॉमिनल शर्ट भी होती है ये एक बैरिंग इसका जो रह गया था ये भी हम चेंज कर रहे हैं और ये वाला जो बैरिंग है ये मैंने आपको दिखा भी दिया है और इस बैरिंग को भी हाउसिंग के अंदर फिट करने वाला जो काम था वो भी स्टार्ट करते हैं और मैं वो भी आपको साथ साथ दिखा देता हूँ। ये हाउसिंग को अच्छे तरीके से हमने क्लीन वगैरह कर लिया है। क्लीन वगैरह करने के बाद इस पॉइंट के ऊपर जहाँ हम क्लीन कर रहे हैं कपड़े से, इस पॉइंट के ऊपर हम वो वाला जो बैरिंग है उसको हम प्रेस कर देंगे। ये वाला बैरिंग इसको प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद ये वाली जो हाउसिंग है इसको अच्छे तरीके से जो रेड वाली सिलिकॉन है वो लगा के इसको वापस से पैक कर देंगे। फाइनल ट्रांसमिशन जो था हमारा जो बैरिंग था वो फिट हो चुका है। बैरिंग फिट करने के बाद अब इसकी जो हाउसिंग है उसको फिट करने वाला जो काम था वो भी स्टार्ट करते हैं। बाकी जो ड्रम्स वगैरह थे हमारे सीवीटी जो बेल्ट वगैरह था और इसके जो मेन शाफ्ट के बैरिंग वगैरह थे वो सारे का सारा काम हमारा बिल्कुल 100% टॉप क्वालिटी के ऊपर डन हो चुका है और बाकी गियर जो है उसको फिट करते हैं। फाइनली गियर जो था हमारा कम्प्लीटली ओवरऑल हो चुका है। लास्ट के ऊपर आप देख सकते हैं ये आ चुका है हमारे पास वार्मर वाला फ़िल्टर क्योंकि इसके जो फ़िल्टर्स थे वो हम करेंगे चेंज क्योंकि पहले कभी भी ना तो इसका ऑयल चेंज हुआ था और ना ही इसके फ़िल्टर चेंज हुए थे। अभी इसका जो न्यू वाला फ़िल्टर है हमारे पास आ चुका है। अब इसके ऊपर रिंग इंस्टॉल करते हैं। रिंग इंस्टॉल करने के बाद इसका जो वार्मर फ़िल्टर है उसको गियर के अंदर फिट करते हैं और फिट करने के बाद इसके ऊपर जो वार्मर है उसको भी फाइनल टॉर्क कर देंगे ताकि हमारा जो ट्रांसमिशन है वो बिल्कुल लाइक कस्टमर को ये फील कराए कि जैसे ब्रांड न्यू होंडा का जेन्युइन गियर कस्टमर ने इंस्टॉल किया हो।
क्योंकि कस्टमर ने अगर कंपनी के अंदर गाड़ी ओपन की है, गाड़ी का काम करवाया है, तो काम में क्वालिटी आनी चाहिए ताकि कस्टमर को पता हो कि अगर मैं ये लोकल वर्कशॉप में जाता हूँ ये मेरा काम ना होता। फाइनली आप चेक कर सकते हैं मेन हाउसिंग, बैक हाउसिंग सारा काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद वार्मर लग चुका था, ये आ चुका है मेन फ़िल्टर जो ऑयल पैन वाली साइड पे लगता है, और ये भी हम चेंज कर रहे हैं। इसको पैकिंग से निकाल के मैं आपको दिखा भी दूंगा, क्योंकि मैंने पहले भी काफ़ी सारी वीडियोज़ के अंदर फ़िल्टर्स आपको दिखाए हुए हैं। क्योंकि ये ट्रांसमिशन हमने ओवरऑल किया है, इसके अंदर नॉइज़ भी थी और इसके ड्रम्स वगैरह का भी इशू था, तो आप चेक कर सकते हैं। इसीलिए हम इसके अंदर न्यू ही फ़िल्टर इंस्टॉल कर रहे हैं। हमने पुराने फ़िल्टर जो थे वो इंस्टॉल नहीं किए हैं। कस्टमर तो कह रहे थे कि यार फ़िल्टर्स अगर आप वही इस्तेमाल कर लें उनको वॉश वगैरह करके, हमने कहा नहीं, आप इतने कॉस्ट इसके ऊपर लगा रहे हैं तो आपका ट्रांसमिशन दोबारा डैमेज हो सकता है। लाइक आप कोशिश करें कि इसका जो ऑयल है वो भी न्यू डालें और इसके जो फ़िल्टर्स थे वो भी चेंज करें ताकि ऑयल की सर्कुलेशन जो है वो बिल्कुल डन हो। बाकी के जो पार्ट लगाने वाला काम था वो भी हमने स्टार्ट कर दिया है, इसके सेंसर वगैरह। और ये वाली आ चुकी हैं हमारी पुरानी वाली शाफ्ट, और ये वाले इसके जो बैरिंग थे ये डैमेज हो चुके थे। इसीलिए जो हमने ड्रम जो थे वो कम्प्लीटली इसके चेंज किए हैं। ड्रम के साथ साथ इसका जो CVT बेल्ट था वो भी हमने न्यू इसके अंदर इंस्टॉल कर दिया है, ताकि हमारा जो गेयर है वो बिल्कुल डन हो जाए और किसी किस्म की कोई जर्क प्रॉब्लम या किसी किस्म की कोई नॉइज़, कोई भी चीज़ उस गेयर के अंदर दोबारा नहीं आनी चाहिए। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, गेयर जो था हमारा कम्प्लीटली होकर चुका था। अब उसको करते हैं गाड़ी के अंदर फिट। फाइनली गेयर हमारा बिल्कुल डन हो चुका था। गेयर को हमने फाइनली इंजन के साथ प्रॉपर फिट भी कर दिया है, और आप देख भी सकते हैं सारी चीज़ हमारी बिल्कुल डन हो चुकी है। और रेड वाली सिलिकॉन आपको ऐसे ही फील करवा रही है जैसे कि ट्रांसमिशन कभी ये ओपन ही नहीं हुआ है। अगर हम दूसरी वाली सिलिकॉन अप्लाई करेंगे या कोई थका काम करेंगे लोकल वाला तो मज़ा नहीं आता काम करने का। जो कम्प्लीटली ट्रांसमिशन और इंजन था वो हमारा गाड़ी के अंदर फिट हो चुका था। इसकी जो ड्राइव शाफ्ट थी वो भी आवाज़ कर रही थी, वो भी हमने न्यू इंस्टॉल कर दी हैं। कस्टमर कह रहे थे यार मेरी गाड़ी बिल्कुल ब्रांड न्यू आप कर दें, अगर जो जो काम होने वाले हैं इसके सारी मेरी गाड़ी ओके कर दें। इंजन वगैरह फिट करने के बाद इसका जो सब फ्रेम था उसको भी लगाने वाला काम हमने डन कर दिया है। अभी गाड़ी को करते हैं लिफ्ट से नीचे। फाइनली गाड़ी को हमने लिफ्ट से नीचे कर लिया है। गाड़ी ऑलमोस्ट हमारी बिल्कुल 99% तक डन हो चुकी है, और गाड़ी को CVT ऑयल वगैरह डालने के बाद हमने स्टार्ट भी कर दिया है। अभी मैं आपको दिखा भी देता हूँ, गाड़ी हमारी स्टार्ट है और किसी किस्म का कोई चेक इंजन साइन वगैरह नहीं आ रहा है। जस्ट ट्रैक्शन की लाइट्स हैं, वो हम जैसे ही गाड़ी को ड्राइव करेंगे तो ये लाइट्स हमारी ख़त्म हो जाएंगी। और अभी मैं इसका जो ऑयल लेवल वगैरह है उसको भी चेक करेंगे, और वो क्या क्या तरीक़ाकार है वो मैंने अपनी हर वीडियोज़ के अंदर आपको पहले भी बताया हुआ है कि आप एक ऑयल डालें और उसके बाद गियर शिफ्टिंग वगैरह करें, और दोबारा से ऑयल का जो लेवल है वो लेवल नट मैंने भी बताया हुआ है, उससे आप चेक भी कर लें। अभी गाड़ी को करते हैं लिफ्ट अप, और लिफ्ट अप करने के बाद गाड़ी को ड्राइव में डाल के मैं आवाज़ भी सुना दूंगा कि पहले जो ट्रांसमिशन था पहले वाली कंडीशन के अंदर उसके अंदर कैसी आवाज़ थी जब हम गाड़ी को लिफ्ट अप करके चलाते थे, और उसके बाद जैसे ही हम गाड़ी को रोड पे भी चलाते थे तो वैसे कैसी आवाज़ थी वो मैंने पुरानी वाली वीडियोज़ के अंदर आपको सुनाई भी है। अब गाड़ी हमारी ऑलमोस्ट लिफ्ट अप हो चुकी है और गाड़ी हमारी नीचे से बिल्कुल पैक हो चुकी है। और पहले हम ज़रा इसकी आवाज़ चेक कर लेंगे, उसके बाद फिर इसका जो CVT ऑयल लेवल वगैरह है वो भी हम उसका साथ साथ चेक करेंगे। अभी ट्रांसमिशन की जो नॉइज़ है वो मैं आपको सुना भी देता हूँ डी के अंदर गाड़ी को डाल के, ताकि आप डिटेल में सुन सकें। CVT ट्रांसमिशन की आपने आवाज़ सुन ली है। गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% डन हो चुकी है। अभी ये वाला लेवलर नट है इसका, जहाँ से ऑयल का लेवल CVT का चेक करते हैं, इसको हमने ओपन किया तो यहाँ से कोई ऑयल बाहर नहीं आया। इट मीन्स कि जो हमारा ऑयल का लेवल है वो कम है। गाड़ी को लिफ्ट से नीचे उतार के जो CVT ऑयल डालने वाला काम था वो हमने डन कर दिया है। ये वाला ऑयल हमने इसके अंदर इस्तेमाल किया है, और ऑयल लेवल जो था अभी दोबारा से हमने इसका चेक कर दिया है और हमने नट लगाया है। लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ दोबारा से कि CVT ऑयल लेवल जो है उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं, उसकी क्या टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं। अब जो ड्रेन बोल्ट था उसको हम ओपन करते हैं, जो लेवल नट है, और लेवलर नट अगर जब आप ओपन करते हैं ऑयल बाहर आना शुरू हो जाए तो इट मीन्स कि आपका जो CVT का ऑयल लेवल है वो बिल्कुल डन हो चुका है। लेकिन ऑयल बहुत ज़्यादा स्पीड से भी अगर आ रहा है तो तब भी वो ठीक नहीं होता है, और अगर ऑयल आराम से आ रहा है इट मीन्स हमारी गाड़ी ओके हो चुकी है। गाड़ी को हम लेके आ चुके हैं टेस्ट ड्राइव के ऊपर। अभी मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुना देता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम। तो सीवीटी एडमिशन को ओवरऑल करने वाला जो काम था सारे का सारा हमने कंप्लीट कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ डिटेल में। अब सीवीटी ड्रम्स के ऊपर जो सीवीटी मतलब उसके बैरिंग लगे होते हैं, अब बैरिंग्स अलग से नहीं मिलते हैं, कंप्लीटली हमें उसके जो ड्रम्स हैं वो चेंज करने पड़े हैं। दोनों के दोनों जो ड्रम्स है वो हमने चेंज किया, उसके साथ साथ उसके सीवीटी का जो बेल्ट था वो हमने चेंज किया, और उसके साथ साथ जो मेन शॉफ्ट के बैरिंग थे वो सारे के सारे हमने चेंज किए हैं। गाड़ी का गेयर कंप्लीटली ओके करने के बाद, उसका ऑयल लेवल कंप्लीट करने के बाद गाड़ी को हमने टेस्ट ड्राइव किया। टेस्ट ड्राइव करने के बाद हमने गाड़ी कस्टमर को ओके करके डिलीवर कर दिया है। गेयर के अंदर से किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं थी, गाड़ी की शिफ्टिंग वगैरह हर चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बिल्कुल 100% डन हो चुकी थी। आई होप आज की वीडियो, आज का व्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। मज़ीद इस तरह की वीडियोस और व्लॉग्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस और व्लॉग जैसे निकलते आप तक पहुँचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।